अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा चाचा अयूब, अयूब चाचा हमारा चाचा है, सगा चाचा है, सगा चाचा है। ये हमारा रमेश चाचा है, परदेसी है, यूपी वाला है। ये भी हमारा चाचा है, ये हमारा सगा चाचा है। देखो ये भैंस खाती पीती नहीं है, बहुत मेहनत करना पड़ता है। देखो बोतल चढ़ती है, बोतल। ये भैंस के पेट में 5 दिन से कुछ भी नहीं गया है, तो इसको बोतल चढ़ा रहे कैल्शियम की। कैल्शियम कैल्शियम फारूक कुरैशी डेयरी फार्म।